मन अबदा अला हबीबी का खैर खल में सबसे पहले मैं, <تصفيق> मैं अपने वालद महतरम की तरफ से वालदा मेरे सारे बहन भाइयों की तरफ से हमारा तकरीबन सारा ही ख़ानदान हजरत साहब का बैद था उन सब की तरफ से खुशूस कल <मत> रात, रात से शुब हुसैन शाह साहब थे तो उन्होंने मुझे तकीद फरमाई थी कि अगर तुझे मौका मिले तो जिन्होंने सब के सामने मेरी अकीदत की आपको ताज़ी तुम पेश करते हैं आप सबको मेरे शहर आका नमत सही वसन साहबजादा काजी मोहम्मद फैज रसूल रिजवी साहब सीधा मजदूर हजूर साहबजादा फैज रजा रजवी साहब सीधा मजदूर हजूर साहबजादा फैज जिलानी साहब

जहाज़ में भी यही पड़ता रहा था मैं अर्श पर मची वो मोमिन ने साले मिला अर्श पर दो में मची वो मोमिन साले मिला फर्श से मातम उठे वो तये बोता है गया वो तये बोता है गया, गया। फर्श से मातम उठे वो तये बोता है गया अभी उस फरमा रहे थे के। आलम सलाम ने जिस शख्स की बिशारत दी हो और उनको जिनको लोग अपना मुरबी अपना उस्ताद अपना रहब रहनुमा समझते थे कैसे नादान थे कि दिल में बगस की ना लेकिन सरकार की शान ऐसी थी साहब की कि जिस मैदान में, में वो खड़े हुए जिस मैदान में, में सीरत तैयबा देखें मतलब आखिर रसूल के फजल थे ना रसूल के फजल सीरत ऐसी थी यकीन जाने कि मैं तकरीबन 25 साल के 18 साल सारी उम्र मदीना में दो साल की उम्र में तीन साल की उम्र में मैं घूम गया था हज के दौरान तो, तो पीर साहब ने मुझे ढूंढा था मदीना में। तो उस वक्त से तो मैं साथ हूँ लेकिन 25 साल की उम्र से कम वह मैं तनकीदी से उनकी अदाओं को देखता था उनका उठना बैठना बोलना, मजाक खाना पीना, अपने करने वालों पेश आना मोहब्बत करने वालों से पेश आना खुदा की कसम सब जानते हैं यहाँ पर वाले साहब को पचास साल तकरीबन अमरीका में हो गए मैंने जिन जिन बड़ों का नाम आप ले सकते हैं जो आपके जहन में आते हैं मैंने शायद तकरीबन सब की मैंने खिदमत अल्लाह तदत बख्शी लेकिन मैं नहीं यू कहता हूँ ऐसा शब्द देखा ही ऐसी ऐसी नफीस तबीयत ऐसी ऐसा किरदार उठना बैठना हर चीज में एक नजर एक सोच एक फिक्र थी अमल के मैदान में रूहानी मैदान में हमारे यहाँ मेरे पैदाइश से पहले हमारे एक बाई हाई कभी सरकार को ना मिले हजूर पीर साहब को साथ कभी नहीं मिलते थे अब जी के साथ वो सेवेंटी फाइव में हज पर गए तो मदीना मुनवरा में अब जी को कहने लगे कि आज मैंने रहमत आलम की ज्यारत की है मुर्तजा खान साहब रहा कहते मैंने उनकी ज्यारत की है वहाँ मिठाई तकसीम हुई दो साल के बाद पीर साहब सतर में पहली मरतबा अमरीका तशरीफ लाए वो तो वो को बागे बागे के दस्तक पर मुर्तजा खान साहब ने दरवाजा दिया शख्स के लेके जाऊपर जो आज आपका मेहमान आया है, है मदीना पुरब्र में सरकार की ज्यारत की थी तो वहाँ मैंने दिन में ये नीयत की थी कि यार ना मुझे एक रहबर एक मुंशी मुझे तलाश है तो मैंने इस शख्स को सरकार के साथ बैठा देखा था

तो वो कहने लगे मैंने एक पैगाम देना है मेरे पास सारी तह, तहरीर मौजूद है कि मैंने सरकार अल्लात इस इस्लाम की इजाज़त की उसने पहले अपना हलफ उठाया और उसने कहा कि मैं इनको जानता नहीं हूँ मैं कराची में रहता हूँ मैं इनको जानता नहीं हूँ लेकिन मेरे रहमत आलम अपने नाना पाक को ख्वाब में मैंने देखा तो वो एक सफेद रही शख्स को माथे पर पोसा दे रहे हैं उनकी आंखों पर पोसा दे रहे हैं और फरमा रहे हैं कि बेटा ये मेरा सरदार अहमद का बेटा मोहम्मद फजल रसूल हैदर है और मैं गवाही देता हूँ कि ये बगैर हिसाब जन्नती है मैं ये पैगाम उनको देना चाहता हूँ मैं कभी मिला नहीं हूँ मेरे पास तहरीर मौजूद है तो क्यों ना ताहिर गया मैं बस आखिर में कुछ चंद मुझे माजरत बस मेरी कैफियत कुछ इस तरह ही है लेकिन हर मैदान में सीरत में जो यहाँ दोस्त बैठे हैं अंकल न्याजी बैठे हैं घर वाले तो जानते ही हैं कि आपसे खुशबू निकलती थी यकीन जाने मेरे पास रुमाल उनकी बचपन की रखी हुई है आप इतर जो मर्जी कह दें मुझे कि वो इतर बहुत लगाए करते थे इतर को आप कोई भी खरीद के इतर एक एक कपड़े पर रख के आप मुझे बताएं कि आप तीस साल बाद अगर उस कपड़े को निकालेंगे तो वो खुशबू होगी आज तक मेरे पास उनके रुमाल कपड़े रखे हैं टोपियां रखी हैं और उसकी वजह ये वो शख्स है जो चार हजार मरतमा खड़े हो रोजाना द्रुद पाक पेश करा करता था। लोग करता इसके चार हजार मरतमा खड़े हो रोजाना बिला नागस दहाइयों से जो तो शख्स ध्रुद पाक पेश करता हो और वो भी के अपनों दसरे से तो क्या उसके बदन से खुशबू नहीं निकली अमल के मैदान में आज देखें कल मैं बात कर रहा था अमल के मैदान में देखें अकेला कोई दुनियावी सुल्तान तो नहीं थे ना दुनियावी बादशाह तो नहीं थे कोई दुनियावी तो नहीं थे आज इस महल को देखें आज इस मस्जिद को देखें ये पूरे आलम इस्लाम के लिए एक सबक है कि ना ये दुनियावी सुल्तान ना ये ना कोई दुनियावी बादशाह ना ये ना कोई सरमादार आज, आज इस मरकज को देखें, देखें।, देखें कि ये एक, एक शख्स हाँ रूहानी बादशाह था भादश हाँ रूहानी सुल्तान था कि ऐसी जैसी इमारतें हैं जब जाके नजर तो आदमी आंखें खोले तो पता चले कि दीन की खातिर अपनी फिक्र की खातिर अहले सुन्नत की खातिर कुर्बानिया एक शख्स ने कैसी दी ये तो एक तारीख एक लम्बी तारीख है फर्श से मातम उठे वो तैयबो बोताह गया फर्श से मातम उठे वो तैयबो बोताह गया मैं आखिर में उनकी इस गुजारिश में उनकी दरबार में पेश करते हुए जो आपने मेरे बारे में जो कुछ भी कभी सोचा हो दुआ फरमाएं आप सब दुआ फरमाएं कि मुझे अल्लाह तलायात उस पर कायम और दायम और मुझे तोफ़ी बख्शे कि मैं वहाँ तक पहुँच जाऊँ और आखिर तवाना अल्हम्दुलिल्लाह